हेलो दोस्तों, हम आपके लिए लेकर आए हैं एक GL की मिक्सी। इसकी 1 साल वारंटी रहेगी और ये बहुत ही कम प्राइस में है। ये आपको पड़ेगी ओनली 1200 रुपये में, जिसकी 1 साल वारंटी रहेगी। रिप्लेसमेंट वारंटी रहती है इसकी। अगर इसमें कोई भी दिक्कत आती है तो ये रिप्लेस हो जाएगी। बाकी मैं आपको इसको ओपन करके भी दिखा देता हूँ। इस तरीके से इसमें 2 जार रहेंगे। बहुत ही अच्छी क्वालिटी है इसकी और इसमें 3 स्पीड हैं। इसके साथ एक वारंटी कार्ड आता है इस तरीके का। इस तरीके के 2 जार आते हैं इसमें। एक ये जार है और एक ये है इसमें।